हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नितिन शर्मा और मैं आप सबका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल नितिन शर्मा व्लॉग पे। आज हम बात करेंगे योगी कंठिका के बारे में। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो बनाऊँ वह सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए बात करते हैं योगी कंठिका के बारे में कि ये किन किन चीज़ें में काम करती है। योगी कंठिका खांसी और गले में हुई खराश को यह पूरी तरह से दूर करती है। जो मौसमी के बदलने के कारण आपके गले में खराश हो जाती है और बार बार खांसी आती है, तो जिस वजह से आपको इरिटेशन होने लगती है। लेकिन अगर आप योगी कंठिका के 2 से 3 दाने लगातार खाएंगे तो इससे आपके गले की खराश और खांसी बंद हो जाएगी, क्योंकि योगी कंठिका के अंदर कुछ ऐसे तत्व मिलाए गए हैं जो आपके गले की खराश और मौसमी जो खांसी होती है उसको दूर करेगी। क्योंकि इसके अंदर मुलट्ठी, सोंठ, जायफल, तुलसी, कपूर, लौंग तेल इत्यादि इसके अंदर ऐसी ऐसी जड़ी बूटियाँ मिली हुई हैं जो सीधी आपकी गले की खराश और खांसी के अंदर बिल्कुल राहत देगी। 2 से 3 दाने इसके लेने हैं आपको। अगर दिन में 3 बार इसको आप ले सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि गले की खराश इतनी बढ़ जाती है कि वो रात को सोने नहीं देती, लेकिन योगी कंठिका के 2 से 3 दाने को मुंह में डालिए और उसको धीरे धीरे चूसिए। इससे आपके गले की खराश बिल्कुल बंद हो जाएगी और आपको नींद आने में भी बिल्कुल आसानी रहेगी। और साथ ही साथ आप अगले दिन जब उठोगे तो आप देखोगे कि आपके गले की खराश बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पे या किसी भी आसपास की आयुर्वेदिक दुकान के अंदर आपको आसानी से मिल जाएगी। ये मात्र आपको 10 रुपये, 40 रुपये और 75 रुपये के शुल्क के अंदर किसी भी शॉप पे मिल सकती है। तो आप अपनी खराश और गले की खांसी को दूर करने के लिए एक बारी जरूर योगी कंठिका को अपनाएं और इसके बेनिफिट्स को देखें। आप खुद ही हैरान रह जाएंगे। तो उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप सहमत हुए होंगे। मेरी और दूसरी YouTube वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल पे ज़रूर विजिट करें और हमारी दूसरी YouTube वीडियो भी देखें। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो बनाऊं वह सबसे पहले आप तक पहुंचे। मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। थैंक्स, बाय बाय। आपका दिन मंगल में हो।